अरे भाई इस गली में आगे मत जा, बहुत खतरनाक चुड़ैल रहती है। अरे भाई चुड़ैल उड़ैल कुछ नहीं होती है। तो ठीक है भाई चले जा। अरे मैडम, क्या है? इस गली में क्या कर रही हो इतनी रात को? अभी एक भाई साहब मिले थे, वो कह रहे थे इस गली में बहुत खतरनाक चुड़ैल रहती है। अबे चूतिया, वो चुड़ैल नहीं हो। ओफो, तुम चुड़ैल हो, एक रैप्टे में सीधा कर दूंगा। ये चलिए ऐसा।